महकमा मौसमियात ने 15 अक्टूबर के बाद शहर का मौसम तब्दील होने का इम्कान जाहिर कर दिया। मौसम में तब्दीली के साथ ही शहर में स्मोक फैलने के खदशात भी बढ़ने लगे हैं। एयर क्वालिटी इंडेक्स 182 तक पहुंच गया। इस पर बात करेंगे जुनेद रियाज से। जी जुनेद, बताइएगा, मौसम में तब्दीली रोनमा होना शुरू हो जाएगी? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 से 3 रोज़ तक शहर का मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान जाहिर किया है, लेकिन 15 अक्टूबर के बाद जो है मौसम में ग्रेजुअली तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। शहर में ठंडी हवाएं चलने के साथ साथ जो है वो दर्जा हरारत में भी वाज़िया कमी देखी जा सकेगी, लेकिन मौसम तब्दील होने के साथ साथ जो है वो सबसे बड़ा जो मसला है स्मोक का, वो भी जो है उसके असरात जो हैं वो बढ़ना शुरू हो जाएंगे। और आज भी एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो शहर में 182 रिकॉर्ड किया गया है। और ये वजूहात जो हैं इसकी, एक तो ट्रैफिक में इजाफा और दूसरी जानब जो कूड़े को तलफ करने के हवाले से आग लगाई जाती है, तो उसकी वजह से भी जो है फ़िज़ा में जो है एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बढ़ जाता है। और आज 182 रिकॉर्ड किया गया है, जो कि 15 अक्टूबर के बाद मौसम में तब्दीली के साथ साथ जो है इसमें ग्रेजुअली जो है वो इजाफा होगा। अगर आज दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 53% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 65% तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक जो हवा में नमी का तनासब है वो भी कम होने की वजह से जो है हवा में नमी का तनासब जो है वो कम हुआ है। और जुनेद रियाज, बहुत शुक्रिया आपका।